Neue Gesetz für die geduldete Personen in Deutschland. Was ändert sich? Bohut sare bhen bhraan de jehda aa comment aa rahe aa ke paaji jehda aa dulding wale kanoon nu leke jehda behas chal rahi aa ohde da ki baneya aa ohda ki natija niklya aa kujh video bana ke sade naal share karo. Beete din hi ohde te ik behas hoi aa. Chalo aapa puri behas te ik video nahi banawange kyunki kuch partiyan is kanoon da samarthan kar rahiyan ne te kuch partiyan jehde aa ehdi khilaf vi kar rahiyan ne. Bilkul je aapa kahiye ke aain mandra de khilaf koi vi party nahi aa. कोई भी नहीं कहता कि कोई भी जर्मन के जरा हूँ एंटर नहीं होना चाहिए, पर इदा आ कि कोई हर कोई अपने अपने पक्ष रख रहा है. हूँ पूरी डिटेल के आप नहीं जाते, आप मेन मुद्दे पर आ जाने क्योंकि इदा कर लगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जानी है. ठीक है जी, मेन ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹਿਸ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਜੋ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਨਤੀਜਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਕਿ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਮੰਗ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ. ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਿ ਆਈਡੈਂਟੀਟੇਟਸ ਕਲੀਅਰਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੇਟਸ ਕਲੀਅਰ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ, ਸਾਡਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਪਹਿਚਾਣ, ਸਾਡਾ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ, ਸਾਡਾ ਐਡਰੈਸ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਸਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ. ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਾਲ ਪਾਸਪੋਰਟ ਲਾਓ. ਬਹਿਸ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ. ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਸ 'ਤੇ ਲੇਜ਼ੂਮ ਹੋਈ ਆ ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ. ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਾਲ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਛਾਣ ਪੱਤਰ ਆਪਣਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਾਲ ਦੇਵੇ. ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਹੀ ਪਹਿਚਾਣ ਦਿੱਤੀ ਹੋਏਗੀ ਆਪਣਾ ਐਡਰੈਸ ਆਪਣਾ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਜੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸਾਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ ਵੀ ਪੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜਲਦੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ. ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਕਲੀਅਰਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੂਜਾ ਇਹ 'ਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਆਲਰੇਡੀ ਸੀਗਾ 8 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਇਹ 5 ਸਾਲ 'ਤੇ ਥੱਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰਾਈਟ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇੱਥੇ ਔਫਨਟਾਲਟ ਰੈਸਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ. ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਔਫਨਟਾਲਟ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਆ ਬੇਫਰਿਸ਼ਤ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਰਾਹ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੀਦਰਲੈਂਡ ਸੁਵਿਜ਼ਰਲੈਂਡ ਜਿਹੜੀ ਆ 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ 60 ਮਹੀਨੇ ਰੈਂਟ ਇਨਕਾਸੇ 'ਚ ਪੇ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਰਾਈਟ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਜਰਮਨ ਪਾਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕਦੇ ਨਾ ਕਦੇ ਜਾ ਕੇ ਚਲੋ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਚਲੋ ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੰਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਆਬਸ ਫਤਰਾਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਆ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਘੰਟੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਣੀ ਕੀ ਹੋਈ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਅਨਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਚਾਰਾ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਗਲਤ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਐਡਰੈਸ ਗਲਤ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਗਲਤ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਹੁਣ ਐਡਰੈਸ ਗਲਤ ਦੇਣਾ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਮਾਇਨੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਡਰੈਸ 'ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫਲਾਣੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਗਏ. ਨਾਂ ਗਲਤ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਡਿਟੇਲ ਗਲਤ ਦੇ ਦੇਣੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੀ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਥੋਇਸ਼ੂ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਡਰ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜੇ ਹੁਣ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਾ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਤੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਆਪਾਂ ਦੇ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕਿਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫੜ ਕੇ ਡਿਪੋਰਟ ਨਾ ਕਰ ਦੇਣ, ਅਤੇ ਕਰ ਵੀ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਲੁਕੋਈ ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਪਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਫੈਬਿੰਡਲਿਸ਼ ਸੂਜ਼ਿਸ਼ਰੂੰਗ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਲੈਣੀ ਪਏਗੀ. ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਕੇ ਆਸਲੈਂਡਰ ਅੰਤ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰਿਟਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਸਪੋਰਟ ਲਿਆਉਣਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਡਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਆਸਲੈਂਡਰ ਅੰਤ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬਿਸਰਕ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਰਾਇਸ਼ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਰਿਟਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਵੇਗੀ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ. ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਵਕੀਲ ਚਾਹੀਦਾ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਫੈਬਿੰਡਲਿਸ਼ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਰਾਈਟ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵੇ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਰਿਟਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਪੂਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੰਮ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਆ, ਇਹ ਪਾਸਪੋਰਟ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ. ਇਹ ਹੁਣ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦੇ ਪੱਖ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਡਾਵਾਂਡੋਲ ਜਿਹੀ ਆ. ਅਤੇ ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਚੇਂਜ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਫਿਰ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਐਕਚੁਅਲ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਚਲੋ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿਸ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਹਜੇ ਤੱਕ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਸ 'ਤੇ ਲੇਜ਼ੂਮ ਹੋਈ ਆ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲੇਗਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ. ਅਤੇ ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਐਕਚੁਅਲ ਸਟੰਡ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹਦਾ ਕੀ ਆ, ਕਿੱਥੇ ਖੜੀ ਆ ਡੁਲਡੁੰਗ ਵਾਲਾ ਕਾਨੂੰਨ. ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਫੁੰਸਵੰਸ਼ ਅਪਸਤਸ ਫੁੰਫ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਮੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕਿ ਫੋ ਅਪ ਆਇਨਸਾਖ ਇਸ ਗਿਤ ਕਾਇਨ ਮੁਸਤਾ ਸ਼ਰੀਫਟ, ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਇੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਕਰ ਲਈਏ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਡੁਲਡੁੰਗ ਮਿਲੀ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵਿਜੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ.
किसी वास्ते कोई मूसा शिफ्ट नहीं बनया कि इदा का कर लिए। हर बंद का एक अपना इंडिविजुअल जरा केस हों, ठीक है जी। एस इज आइन मिथ आरबाइट फोन ओइस सेल्फ फैलान, मतलब कि साढ़े कोलों जो रूलिंग मिली है कि साढ़े कोलों जरा एक एक मतलब एक मांग की जाती कि तुम अपने लिए की कर रहे हो, ठीक है जी। वेन इस नो एग्जिट कॉम, जे एक कानून आ भी जाता है, ठीक है जी। तो नाल एक होर गल कि सानू सब तो पहला एक वास्ते एक वधिया वकील भी दी लोड़ पैनी आ। तो कोई भी वकील एवं का भी नहीं है कि वह एवं जादू मार देगा, है ना, कि ठीक है जी सक मैं हुण गल कर दिया स्ट्रिक्ट दी, जिहड़ा कोलन दे विच सारे भैण भरा जानते होने आ, बहुत वड्डा वकील आ, जां कोई भी वधिया वकील होवे शमित हैगा फ्रैंकफर्ट जां होर बहुत सारे वकील आ वड्डे जिहड़े ऑसलन अरेस्ट जिहड़ा करदे आ, कोई भी वकील जिहड़ा आ कुछ किसी ने जादू की छड़ी नहीं फड़ी कि इदां कर देगा। बहुत सारे वकील वड्डे वड्डे जिहड़े वकील ने उहनां दे भी अंतराग जिहड़े रिफ्यूज़ कर दिते जांदे आ, ठीक है जी। इदां दी कोई गल नहीं हुंदी। तो इस करके साढ़े कोलों जिहड़ा एक डिमांड की जाती कि तुम की अपने लिए कर रहे हो जो तुम गुलडुंग मिली है, तो वह आप हम गल करते हैं। तो क्योंकि सानू एक डर बनया रहा है ना कि जो हम गुलडुंग लग जाती है हाए सानू कि डिपोर्ट ना कर दिता जाए, सानू आरबाइट्स गनेमिंग जरा काम की इजाजत लैन में सू प्रॉब्लम आती है, सानू जो आप कि राइज करना हो जिदा मतलब एक देश तो दूजे पास फ्लाइट लैके जाना हो अपने देश जा नहीं सकते आप जी साढ़े को डुलडुंग या क्रैडिट आप नहीं लै सकते, गिवस आरबाइट्स फितरे के बहुत सारे काम वधिया होंगे जो सू मिल सकते पर साढ़े को डुलडुंग या तो सू नहीं मिल सकते, बहुत सारिया प्रॉब्लम का सू जो सामना करना पै जाता है। तो यदा मतलब यह भी नहीं आ कि ज़िहाबन कैन रैस्ट इन डॉयचलैंड, ज़िहाबन आवाज़ अग्रिंग साढ़े को रैस्ट हैगी राइट है पर घट आ, ठीक है जी। उन्होंने किदा आप जो वधिया लैन पर लिया सकते हैं, साढ़े को एक डिमांड की जाती है कि तुम जो अपने लिए की कर रहे हो। दो वेगे ने, एक हैगी है विश ऑफ लिश इंटीग्रेशन, एक हैगा या कुलटूरल इंटीग्रेशन। तो विश ऑफ लिश इंटीग्रेशन की आ उहदे बारे गल करदे आ कि आरबाइट गेन, ठीक है, तो अपनी कमाई आप करिए आप अपने पैसों नाल इत्थे रहिए। तो हुण इहदे विच गल आ जांदी है कि बहुत सारे भैण भरा कहिंदे असीं जाणा चाहुंदे आ, साडे कोल आरबाइट्स अलोबनिस नहीं हैगी, साडे कोल काम दा फितराग नहीं हैगा, साडे कोल ये नहीं हैगा, जां मेरे कोल ऑस बिल्डिंग करन दी इजाजत नहीं हैगी, जां मैं अपने देश विच फलाणा फलाणा कोर्स कीता सी ओह इत्थे ओह मंजूर नहीं कर रहे। सारियां गल्लां दा जवाब यह आ कि जे ते आपां अपनी आइडेंटिटी जिहड़ी आ साफ दित्ती आ, नेम एड्रैस सारा कुछ साफ दित्ता आ, फिर सानू कोई डर भी नहीं होना चाहिए। आप जो भी साढ़े को कुंडे है अपने देश के, जे आप उ कोई प्रोफेसर से कोई आप उ कोई मकैनिकल को कोर्स किया या कोई भी किया हो जी साढ़े को डिग्री हैगी आप इतने जरा जाके अनकन जाने के इतने अप्रूव करा सकते हैं कि मैं आह बंदा आ तो मैं आह कुछ किया हो, ठीक है जी। पर क्योंकि आप एड्रैस नहीं सही दिता, ना ही अपनी पहचान सही दी है, तो आप भी नहीं कर सकते। तो हूँ ये आ जाता कि साढ़े को काम की इजाजत भी नहीं हैगी, साढ़े को ऑस बिल्डिंग फितराग नहीं है, जे को आबाइट फितराग नहीं है। तो वो सानू अपने लिए सब तो पहला देखना पेगा अपने लैवल से ऑस द फ्राया मार्क्ट, के मतलब कि आप कितने भी चल जाइए किसी रेस्टोरेंट च किसी कंपनी च कि भी जाके कही कि रिक्वेस्ट आ कि मैं काम करना चाहना आ, तुम मैनू एक मतलब आबाइट फितराग बना दौ, किन्ने घंटे तुम मैं काम दोगे, की मैनू तनखा दोगे, एक आबाइट फितराग बना दौ, तो वह आरबाइट फितराग तुहाडे वल्लों साइन हो जाए उस फर्म वालों जिथे तुसी काम करना चाहते हो उहदे वल्लों साइन हो जाए, तो फिर तुसी वकील करके अपना ऑसलैंड ड्रम चलाओ कि ठीक है जी यह बंदे ने काम भी लभ्या होया आ, इहदा बराइट्स हक भी बनता आ, तो इहनू जिहड़ा काम की इजाजत दी जाए, ना कि सब तो पहले ही चल जाइए ऑसलैंड ड्रम कोल कि सानू काम की इजाजत दे दिओ, वो इदां नहीं दिंदे। जे आपां पहला काम लभ के वकील करके चल जाइए फिर इहदे चांसिस ज़्यादा बन जाते हैं, ठीक है जी। अलजो यदा मतलब है कि सैल वेक्यूमैन हूँ दन सू ऑसलैंड आम के, ठीक है जी। आपू अपने लिए कुछ आप करना चाहिए है। तो कुलटूरल इंटग्रेशन की आता है कि ये मुस्तीश प्राख ऑफ द न्यू बे आइंस बहैशन, कि सू जो लैंग्वेज जी बे आइंस न्यू के हिसाब से जी सू आती होनी चाहिए है, ठीक है जी। उस तो सो अज का जो करंट सिचुएशन हैगी सब तो पहला मंगया जाता है आइडेंटिटी क्लियरों के आप जो नाम अपना एड्रैस अपनी डेट ऑफ बर्थ जी सही दी हुई है, पासपोर्ट साढ़े को है या नहीं है वो अलग विषय आप अपलाई कर सकते हैं जी आप सारा कुछ सही दिता होएगा, ठीक है जी।
प्लस कि सानू 8 साल जर्मन दे विच हो गए होने चाहिए ने, प्लस कि आपां विशाफलिश इंटीग्रेशन कर रहे हैं कि आपां काम कर रहे हैं ते अपने कमाई खुद कर रहे हैं, प्लस कि कुल्टूरल इंटीग्रेशन स्प्राख बे आइंस काइन फोर्स करते कि आपां जिहड़ा आ लैंग्वेज जिहड़ा आ मतलब बे आइंस दे हिसाब नाल कर लिया जां कर रहे हैं ते सानू कोई फोर्स स्ट्राफ नहीं होने चाहिए कि आपां कोई इदां दा क्राइम ना कीता होवे कि जिहदे नाल सानू कोई सज़ा हुई होवे। ठीक है जी। तो दूजा रास्ता जिहड़ा हैगा जिहड़ा विशाफलिश इंटीग्रेशन चाहता है कि जिहड़ी सैकेंड रास्ता हैगा स्वाइट वेक यूबा दिन ऑस बिल्डो, जे आपां ऑस बिल्डो कर रहे हैं 3 साल आपां ऑस बिल्डो कर ली, उस तो बाद सानू 2 साल का जिहड़ा आ ऑफनटाल्ट मिलेगा, तो उस तो बाद स्पेटन्स जिहड़ा 3 साल जाने कि वह भी 8 साल पूरे हो जाते हैं जिहड़ा सानू जिहड़ा कि आपां एक राह खुल जाता कि आपां नीदरलैंड्स नूं लै सकने हां। हुण बस एंड दिस येट्स बहुत सारे कानून तो पहला ही है। ठीक है जी। मेन की आ कि खुला सीधा साधा जहा कह रहे हैं कि 8 साल तो 5 साल कर देंगे तो अपना पासपोर्ट लैके आओ, तो हूँ सानू यह डर बनया रहना है कि बहुत सारे भैन भरावान ने जो अपना नाँ नहीं सही दिता, अपना एड्रैस नहीं सही दिता, अपना डेट ऑफ बर्थ सही नहीं दी, जो आप पासपोर्ट कितने रखिया भी सी हूँ जाके जमा करावे तो सानू रिपोर्ट कर देंगे। सो इदा ना करो, पासपोर्ट जिहड़ा आ इदा ही ने जाके उन्होंने फड़ा दियो। सब तो पहला ये कानून पास हो लैन दियो, कानून किधरले पासे नूं जांदा है की इहदी अपडेट हुंदी आ तुहाडे नाल शेयर करांगे, ते उस तो बाद आपां जिहड़ा फिबिंडलिश एक्जिशन होनी चाहीदी आ कि सानू एक गरंटी कह रही आपां चाहीदी आ कि जां तां सानू ऑसलैंडर देवे जिहड़ी कि उन्होंने नहीं देनी, सानू एक वकील करके लैनी पैणी आ कि ठीक है जी इह बंदा सारी रिक्वायरमेंट पूरी कर रहा है ते इहनूं हुण तुसीं एक गरंटी दिओ कि इह बंदे नूं तुसीं डिपोर्ट नहीं करोगे। ठीक है जी। पहला कानून पास हो जाए, जो अपडेट आएगी तुहाडे नाल शेयर करांगे। इस वीडियो नूं लाइक शेयर ते सबसक्राइब कर लवो, जे कोई गुस्ताखी हो जाती है गलत बोल जाता है जाने अनजाने में तो लव सिंह दोवें हाथ जोड़ के तौर तो माफ़ी चाहता है जी। सत श्री अकाल सारे जिंदे वस्त्रां।